बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक देसी हेल्थ चैनल देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब दोस्त अहबाब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। नाजरीन, एक और वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज की वीडियो नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए है। मौसम सरमा का आगाज़ हो चुका है। मौसम सरमा के आगाज़ के साथ गर्म कपड़ों का इस्तेमाल शुरू हो जाता है और इस मौसम में सर्द हवाएं भी चलना शुरू हो जाती हैं। इसलिए हर शख्स अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखे, गर्म कपड़ों का इस्तेमाल लाजमी करें, गर्दन, पाँव और सीने को सर्दी से बचाएं। मौसम सरमा में हवा के सर्द हो जाने से जिस्म के मसाम बंद हो जाते हैं, जिस्म से पसीना नहीं निकलता। इसलिए जिस्म की हरारत को बरकरार रखने के लिए ज़्यादातर मुक़व्वी ग़िज़ा का इस्तेमाल किया जाए। सूप, यखनी और देसी अंडों का इस्तेमाल, और शौकीन लोग गर्म चीज़ों का एतदाल के साथ इस्तेमाल करें। दोस्तों, जब भी मौसम सरमा का आगाज़ होता है, अपने साथ नज़ला ज़ुकाम खांसी भी साथ लाता है। इस मौसम में बलगमी खांसी और खुश्क खांसी का मर्ज़ आम हो जाता है। खांसी एक ऐसा खौफनाक मर्ज़ है, इनफरादी तौर पर तकलीफ़ दह मर्ज़ नहीं बल्कि तमाम घर वालों को बेचैन कर देता है। दोस्तों, नुस्खा बताने से पहले आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा, पाक देसी हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें। जज़ाकल्लाह। खुश्क और तर खांसी जो किसी तरह ठीक न हो रही हो तो ये नुस्खा इस्तेमाल करें। 6 ग्राम हींग, इसको देसी घी में बरिया कर लें और फिर इसमें काली मिर्च 3 ग्राम और काला नमक 2 ग्राम शामिल करके अच्छी तरह बारीक पीस कर सफ़ूफ बना लें। फिर 1 ग्राम सफ़ूफ को शहद में मिलाकर दिन में 3 बार चाटें। इससे हर तरह की खांसी को आराम मिलेगा। नुस्खा नंबर 2, शदीद खांसी के लिए शहद और अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 बार 1 चम्मच इस्तेमाल करने से खांसी और गले की ख़राबी दूर हो जाती है। इसके इस्तेमाल के बाद 1 घंटे तक पानी नहीं पीना। अब बात करते हैं बलगम, रेशा, खांसी और ज़ुकाम के लिए। बदलते मौसम के साथ साथ इस मर्ज़ में भी इजाफ़ा हो जाता है। इस मर्ज़ के लिए एक कहवा बता रहा हूँ, इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। नुस्खा नोट कर लें। 2 कप पानी, आधा चम्मच मिलट्ठी पाउडर, सौंफ 1 बड़ा चम्मच, 2 चुटकी दारचीनी पाउडर और 2 लौंग। इस कहवा को इतना पकाना है कि 1 कप रह जाए। अब इस कहवे को छान कर इसमें 1 चम्मच शरबत दूध सियाह डालकर दिन में 2 बार इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से 2 से 3 दिन में नज़ला ज़ुकाम खांसी का नाम निशान नहीं होगा। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। इंशाअल्लाह कल एक और नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।